दोस्तों, अचानक से एक ढरकी हलवाई दूध गर्म कर रहा होता है। तभी अचानक से मंडप से भागकर दुल्हन वहां पर आ जाती है और अपना सारा गहना निकालकर उस कड़ाही में डालने लगता है। तभी अचानक से ढरकी हलवाई बोलता है कि मैडम, आप इसमें गहना मत डालिए, अगर कोई देख लेगा तो मेरा नौकरी चला जाएगा। अभी अचानक से वहां पर 8वीं पास दूल्हा आ जाता है और दुल्हन से कहता है, तुम यहाँ पर क्या कर रही है? तुम्हारे गर्दन में से सारा सोना क्या हुआ? अभी अचानक से ढरकी दूल्हा जोर जोर से सभी को बुलाने लगता है। उसके बाद अचानक से सभी लोग वहां पर आ जाते हैं। बाद ढरकी दूल्हा बोलता है कि मैं यह शादी नहीं कर सकता। अभी अचानक से दुल्हन का बाप पूछता है, क्या हुआ बेटा? भी दूल्हा बोलता है, मैं शादी खाली तुम्हारे धन और दौलत देखकर कर रहा था, तुम्हारे पास नहीं है। उसके बाद दुल्हन का बाप दूल्हा के साथ जो किया, देखने से पहले दिन रात मेहनत करके अनाज उगाने वाले किसान का आप थोड़ा सा सम्मान करते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट बॉक्स में जय जवान जय किसान जरूर लिख देना। लास्ट में दुल्हन का बाप शादी न करने के जुर्म में दूल्हा और उसके बाप को पुलिस के हवाले कर देता है।